अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरम् अच्युतं केशवम्। एक के साथ एक कहने का ये तात्पर्य है कि एक गाय और दूसरी उसके पीछे बछड़ी। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राव जी डेयरी फार्म और मैं गौरी शंकर। आज आप जो गाय देख रहे हैं जिसकी रात को ही डिलीवरी हुई है और एक अच्छी अडर क्वालिटी वाली गाय, बहुत ही शानदार एक अच्छी गलकंबल वाली गाय, साहिवाल के अंदर जो बॉडी कैरेक्टर होते हैं, इसकी नाभि देख सकते हैं, इसकी पीठ पुट्ठा देख सकते हैं, आगे वाले पाँव छोटे हैं, पीछे साइड से ऊंचाई के अंदर है और आप इसकी अडर क्वालिटी देख सकते हैं कितनी बेहद शानदार और बहुत ही बढ़िया है। कीमत और इसकी जो बता देते हैं हम कि हम सिर्फ 43,000 के अंदर यानी कि 43,000 रुपये के अंदर सेल के लिए प्रोवाइड करवाई जा रही है। अगर दूध देने की अगर इसकी हम क्षमता की बात करें तो लगभग ये 12 से 13-14 लीटर के लगभग दूध दे देगी। तो बहुत ही बढ़िया एक अच्छी अडर क्वालिटी वाली गाय, अच्छे बॉडी कैरेक्टर वाली गाय सिर्फ 43,000 रुपये के अंदर सेल के लिए प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो हमारा एड्रेस है विलेज कमीनपुरा, जिला श्री गंगानगर, राज्य राजस्थान। तो जो भी भाई इस गाय को खरीदना चाहते हैं, स्क्रीन पे जो आप नंबर देख सकते हैं 72 320 40 624, इस नंबर पे कॉल करके व्हाट्सअप मैसेज करके इस गाय के बारे में आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं। और आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पे जाकर के जब आप राव जी डेयरी फार्म सर्च करोगे तो हमारे इस फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। और जो भी भाई आज इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि हम जो देसी गोवंश पे जो हर रोज़ वीडियोस लेके आते रहते हैं तो वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। हल्का से इसका सिर हिलाने का मतलब ये है कि अभी ये इस गाय की आज सुबह ही डिलीवरी हुई है, जेर वगैरह बढ़िया डाल दी है और एक शांत स्वभाव वाली गाय, एक बछड़ी के साथ में गाय जो बहुत ही बढ़िया और एक अच्छे क्वालिटी वाली गाय। तो जो देख रहे हैं खरीदना चाहते हैं कॉल कर लें, व्हाट्सएप मैसेज कर लें। तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय गौ माता।